देवियों और सज्जनों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल की इस नई वीडियो ज़्यूक बार 9700 प्रो में। ये एक जेब्रॉनिक्स का प्रोडक्ट है जिसको आप खरीद सकते हैं मात्र, सुनिए लीजिए, मात्र 17,999 रुपए में। लेकिन अगर आप रिटर्न अप्लाई कर देंगे अमेजोन पर तो आपको ये फ्री भी मिल सकता है, जैसे ये मुझे मिला है। लेकिन ये मैं आपको ढंग से नहीं बताऊंगा। आए तो चलिए अब प्रोडक्ट के बारे में बात करते हैं। इस प्रोडक्ट में आपको दो बैक स्पीकर, जिनको सैटेलाइट स्पीकर बोला जाता है, और एक फ्रंट स्पीकर मिलता है, जिनके अंदर 5 स्पीकर हैं। फ्रंट स्पीकर को हम टेबल टॉप स्पीकर भी कहते हैं। इनमें 5 स्पीकर होते हैं, 3 फ्रंट फायरिंग और 2 अप फायरिंग। भगवान की तरफ को भेजते हैं वो आवाज। तो भगवान की तरफ कोई आवाज भेजी जाती है वो आपके दिल को छू जाएगी, मैं कह रहा हूँ। वूफर भी मिलता है इसके साथ एक, जिसमें बढ़िया आवाज आती है, धमाधम बेस आता है। ये वूफर, ये जो साउंड सिस्टम है, आप टीवी के साथ कनेक्ट करिए और फिर पिक्चर लगा के धूम धड़ाका कर दीजिए कमरे में। छत की दीवार उड़ा दीजिए, दीवारों से पेंट उड़ा दीजिए। समझे आप? प्रोडक्ट को सिर्फ और सिर्फ टीवी में लगा के ही इस्तेमाल कीजिएगा, वहीं पर ये सबसे बढ़िया काम करेगा आपके लिए। हम आपको कह रहे हैं, जो हम कह रहे हैं उसको मान लीजिए, वरना इतना मारेंगे दबना देंगे आपको। अब मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस प्रोडक्ट को आप खरीद सकते हैं, लेकिन इस प्रोडक्ट की जो बिल्ड क्वालिटी है बड़ी ही खराब है। तो देख के और समझ के लीजिएगा। हमारा तो 7 दिन के अंदर खराब हो गया है, भस्म हो गया जी। एक स्पीकर इसका खराब हो गया था 7 दिन के अंदर ही। तो आपको ये लेना है या नहीं लेना, खुद सोच लीजिएगा। अब हम जाते हैं इसका नेक्स्ट साउंड रिव्यू के बारे में। आपको एक क्लिप सुनाई जाएगी, इसमें आपको साउंड सुनाई जाएगी इसकी। आप खुद डिसाइड कर लीजिएगा कि आपको लेना है या नहीं लेना। भाड़ में जाइए।